दोस्तों, आप जानते हैं जब ट्रांसफार्मर चार्ज्ड होता है उस टाइम पर इसमें एक हमिंग साउंड प्रोड्यूस होती है। तो मेरा सवाल आपसे है, ये हमिंग साउंड प्रोड्यूस क्यों होती है? इसका रीज़न क्या है हमिंग साउंड प्रोड्यूस होने का, और इस साउंड का टेक्निकल नेम क्या होता है? ये जो पावर ट्रांसफार्मर है इसकी वोल्टेज रेटिंग 132/33 kV एंड पावर रेटिंग इज़ 25 MVA कैपेसिटी। और जैसे जैसे लोड का वेरिएशन होता है इसकी हमिंग साउंड में भी वेरिएशन होता है। तो बताइए ऐसा क्यों होता है और इस हमिंग साउंड का टेक्निकल नेम क्या है?